जी। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मैं हूं आपकी होस्ट फौजिया नदीम। यू आर वाचिंग फूड बाय फौजिया। आज हम रमज़ान की तैयारी की है हमने। आज हम जो सामान लेकर आए हैं ये आपके सामने है। सेब है, बेसन। इतवार बाज़ार से हमने कहा चलें सस्ता सा सामान ले आए, लेकिन कोई सामान सस्ता नहीं था। रेट उनके वही हैं जो उन्होंने लेने हैं, और हमने भी वही करना है जो हमने उनको देने हैं। चाहे आप जितनी मर्ज़ी बहस कर लें उनसे, उन्होंने वही करना है जो उन्होंने देना है। बेशक कहा जाए उनको कि रेट कम किए जाए, सरकारी रेट पर दें, लेकिन नहीं, उन्होंने 20-50 रुपए आपसे ज़्यादा ऐंठ ही लेने हैं। चलें जी, अच्छा अब इस बात करते हैं। ये सब हम लोग सामान ले आए हैं आज के लिए, तो हम आज की तैयारी दिखाते हैं। और हाँ, और एक सबसे पहले बात, रमज़ान मुबारक। बहुत बहुत ज़्यादा अल्लाह आपको खुशियाँ दे, रमज़ान रखने की तौफ़ीक अता फ़रमाए। जो बीमार हैं अल्लाह उनको भी सेहत दे, और वो भी उठकर अपना रोज़ा रखें, तैयारी करें। आज हमने जो रोज़ा रखा है उस रोज़े की आपको तैयारी दिखाते हैं। चलें चलें। हमने कहा इसी तरह पकोड़े वगैरह बनाने से पहले हम खाना भी बना लें। खाने की तैयारी में हमने कोफ्ते लिए, कोफ्ते बना रहे हैं। ये हमने इस तरह डाल दिए हैं मसाला भून के, तो सब हमने रेसिपी आपको दिखाई दी है। ठीक है। ये फ्रीज़र में रख दिए थे हमने, फिर फ्रीज़र में ज़रा बनाने लगेंगे, फिर हम दिखाएंगे आपको। इससे कि जल्दी जल्दी तैयारी करनी होती है। टाइम टाइम करीब करीब है रमज़ान का, रोज़े का खुलने वाला। हाँ। तो हमने कहा जल्दी से पहले खाना तैयार कर लें, फिर इसके बाद जो खाने के से पहले जो एक्स्ट्रा चीज़ें हैं वो बाद में हम बना देंगे। ये हमने कहा हम अपने किसी दूसरे चूल्हे पे बना रहे हैं। गैस में तो पता नहीं कब आना है। हाँ। गैस का तो पता ही कुछ नहीं है, कब आती है कब नहीं। ऐसे ही। इतनी हमें मुश्किल पड़ती है कि रोज़ा भी रखें और फिर बार बार जाके सिलेंडर भी भरवाएँ। चलें हमारे कोफ्ते भी अब रेडी हो जाएंगे, और आपको दिखाएंगे कि आज हमने अपनी पहली इफ्तारी में खाना कोफ्ते बनाए हैं। देखिए हरा हरा धनिया कितना खूबसूरत माशाल्लाह लग रहा है। अल्लाह ने खाने में बरकत डाले, अल्लाह मुझे बरकत जाए। देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है धनिया हरा हरा साथ कोफ्ते। जी। चलें जी, अब हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे। ऑलरेडी इसमें पहले ही पानी होता है। चल माशाल्लाह देखो जी, साढ़े कोफ्ते भी बन के तैयार हो गए जी। चलें जी, अब हम आपको ये देखिए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए हमने अपने इफ्तार की तैयारी में शुरू कर दी है। पहले हमने सालन बनाया, अब हमने पकौड़े बनाना शुरू कर दिए हैं। टाइम हो रहा है। ये देखिए अब हमारा तैयार हो गई है पकौड़े। ये बैटर बना लिया था। इसी तरह दही, नमक, मिर्च, तीखा धनिया, जीरा, चाट मसाला और सब गरम मसाला डालकर हमने इसको बेसन डालकर घोल के रख दिया था, और इसमें हमने 2 चम्मच दही भी ऐड कर दिया था। और इसके बाद हम इसको अब फ्राई करने लगे हुए हैं। ये देखिए हमारे कितने अच्छे तैयार हो रहे हैं, और दस्तरखान पर जाने के लिए रेडी हैं। जी। देखिए दस्तरखान पे जाने के लिए रेडी हैं। ये कुछ हमने यहाँ पर बनाए हुए हैं। ये देखिए रेसिपी दी हुई है हमने, वीडियो सेक्शन में आप चलिए देख सकते हैं। चलिए हम आपको दिखाते हैं। चल। चले जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी हमारी इफ्तारी तैयार है। ये हमने सब जो सामान लेकर आए थे हमने रेडी कर लिया और बना लिया, और अपनी इफ्तारी के लिए तैयार हैं, और अब खाने के लिए तैयार हैं। चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थोड़ा सा ना मुझे जी। नीचे से दिखा। ये देखें जी, हमारी रोटी की तैयारी तैयार है। ये जो हम सामान लेकर आए थे, ये हमने पकोड़े बनाए हैं, भले हैं, साथ ये कोफ्ते वगैरह सालन तैयार है, और ये हमने घर की रोटियां भी बना दी हैं। चलें जी, ओके, अल्लाह हाफिज़। ओके, अल्लाह हाफ़िज़।